हेलो स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं वेव ऑप्टिक्स स्टैंडर्ड 12th फिजिक्स इंट्रोडक्शन। ओके, सो सबसे पहले हमें जानना है अबाउट द नेचर ऑफ लाइट। ओके, सो फर्स्ट टॉप ऑफ द लिस्ट वी हैव न्यूटन। ओके, एप्पल मैन, जिनके सिर पे एप्पल गिरा था। ठीक है, ऑल ऑफ अस वी नो हिम फॉर दैट, बट टुडे विल नो हिम फॉर समथिंग एल्स। इनका क्या कहना था अबाउट द नेचर ऑफ लाइट? न्यूटन मानते थे कि लाइट एक्चुअली बनी हुई है स्मॉल टाइनी पार्टिकल्स, और ईच ऑफ द टाइनी पार्टिकल्स विल नोन एज कॉर्पसेस। हर एक टाइनी पार्टिकल्स को क्या कहा उन्होंने? corpuscles. That is why the theory suggested by him was later called as corpuscular theory. Corpuscular theory. Okay. So according to this theory, light is made up of tiny particles, और हर tiny particles को क्या कहते हैं? Corpuscles. Okay. इनकी थ्योरी की खासियत ये थी, इट वाज एबल टू सेटिस्फाई द लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन एंड द रेक्टिलिनियर प्रोपगेशन ऑफ लाइट। तीनों को वो अच्छे से सेटिस्फाई करती थी। बट हाइजीन्स जो न्यूटन के बाद आए, उन्होंने ये सजेस्ट किया, करेक्ट किया न्यूटन को कि नो, दैट इज नॉट द वे। इन्होंने ये सजेस्ट किया लाइट एक्चुअली मोर इट इज लाइक वेव, साउंड वेव की तरह है। सो साउंड जिस तरह से एयर में प्रोपगेट करती है, सपोज एक स्पीकर है, वो साउंड एयर में किस तरह से ट्रेवल करेगी, फॉर्मिंग कंप्रेशंस एंड रेरिफैक्शंस, इस तरीके से मूव करती है ना। सो सेम वे ही सजेस्टेड दैट लाइट मूव्स इन फॉर्म ऑफ लॉन्गिट्यूडनल वेव्स फॉर्मिंग कंप्रेशंस एंड रेरिफैक्शंस। इनफैक्ट उन्होंने ये तो कह डाला कि लाइट एक्चुअली एक हाइपोथेटिकल इमेजिनरी मीडियम में प्रोपगेट करती है। लेटर ऑन दैट थ्योरी वाज रिजेक्टेड। ओके, सो इनकी थ्योरी को कहा गया wave theory. This was the second theory, wave theory. After that Maxwell, इन्होंने कहा भाई साहब हाइजीन, ये तो मैं मानता हूं कि लाइट वेव की तरह है, बट नॉट एज लॉन्गिट्यूडनल। ही टोल्ड दैट लाइट इज मोर लाइक ट्रांसवर्स इन नेचर। आपको अगर याद है, ट्रांसवर्स मतलब अगर हम वाटर में अप एंड डाउन, क्रेस्ट एंड ट्रफ को इमेजिन करें, upward vibration, downward vibration, and the direction of propagation is left to right. Means vibration और direction of propagation के बीच जो angle है that is 90. So Maxwell ने ये कहा कि same इसी तरीके से light is actually combined oscillation of electric as well as magnetic field. So उनका मानना था electric and magnetic field they are propagating this way, electric field and magnetic field. So following the transverse nature. Okay. After that Planck's side, Planck's के लिए कहना था ओके, आई एग्री विथ यू न्यूटन। मीन्स ये मान रहे हैं कि लाइट टाइनी पार्टिकल्स है, कलेक्शन ऑफ टाइनी पार्टिकल्स, बट इन्होंने उन टाइनी पार्टिकल्स को एनर्जी पैकेट्स कहा, एंड टू बी मोर करेक्ट फोटॉन्स। सो ही सजेस्टेड लाइट इज एक्चुअली कंपोज्ड ऑफ टाइनी पार्टिकल्स, और वी कॉल इट एनर्जी पैकेट्स, और उन एनर्जी पैकेट्स को क्या कहते हैं? फोटॉन्स। ओके, लेटर ऑन डी ब्रॉगली he told, okay guys, I agree, light is like wave. Okay, but he also gave one very important observation, that light has a dual nature. Dual nature means he agreed that it behaves like a wave. वेव की तरह तो मूव करता ही है, बट it also behave like a particle, means like a dual nature. So first theory was called the corpuscular theory given by Newton. Second theory by Huygens, it was called the wave theory. Third theory जो कि है that is electromagnetic theory, electric and magnetic theory of light waves. Third one Planck's ने जो theory दिया उसको कहते हैं Planck's theory of light waves. And last one de Broglie का थ्योरी क्या था? डुअल नेचर ऑफ लाइट।